हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू इंग्लिश क्लास। हम इंग्लिश में साउंड्स पढ़ रहे हैं ना। हर लेटर का अपना साउंड होता है। आज हम कौन सा लेटर पढ़ेंगे? आपकी स्क्रीन पर क्या लिखा है आपको पता है? यस, दिस इज डी, कैपिटल डी। कौन सा है? कैपिटल डी। अब डी का स्मॉल ब्रदर कौन सा है ना? डी का यंगर ब्रदर कैसा दिखता है वो? दिस इज स्मॉल डी, कैपिटल डी एंड स्मॉल डी। ओके, अब आप मुझे ये बताओ डी का साउंड क्या होता है? डी का साउंड होता है ड ड ड। व्हाट इज द साउंड ऑफ डी? ड ड ड। Okay, now repeat with me. D says D. D says D. D says D. D D D D D D. D says D. Now हम कुछ पिक्चर्स देखेंगे और उनका बिगिनिंग साउंड कौन सा है? ड। कौन सा साउंड है उनका बिगिनिंग साउंड? ड। This is D and D says D. D D dog. D D dog. D says D. D D dumbbells. D D dumbbells. D says D. D D doll. D D doll. D says D. D D डायरी। D D डायरी। आपकी स्कूल की डायरी भी होती है ना। D says D. D D danger. D D danger. Now what is danger? कोई भी चीज जिससे हमें खतरा हो, खतरनाक चीज जो होती है उसे हम डेंजरस बोलते हैं और खतरे को हम बोलते हैं डेंजर। मतलब जिससे हमें कोई खतरा हो तो वो होता है डेंजर। ओके, देन डी सेज ड ड ड डेयर। ड ड डेयर। डी सेज ड ओ ड ड डोरेमोन। ड ड डोरेमोन of cartoon. D D Doraemon. D says D. D D dates. D D dates. Dates means खजूर। खजूर खाते हैं ना, उसको इंग्लिश में डेट्स बोलते हैं। D D dates. So now children, आपको साउंड पता चला। D का साउंड होता है D D D D. Sound of D is D. D says D. D says D. Now we'll revise from A to D. A says A. B says B. C says K. And D says D. Bye bye.